Good morning, friends. So welcome all of you once again for the series of Topper's Talk. And I am today really happy to welcome our today's topper, Ms. Manisha Avhare ji. We are really fortunate to have her with us. She is one of the first, she would be one of the first lady collector of the, in the, from the Washim district in Maharashtra. And so one of the less developed district, and she is one of the best example for that. And she has also have a good achievements in UPSC exams, like she has got one of the highest marks in ethics, and she has got very good marks in sociology as one of her option. So first I would like to felicitate on behalf of Unique Academy to Miss Manisha Avhare ji. So as we are approaching near to our prelims, without wasting much of your time, I know you all are very eager to hear Manisha ji and her overall, you are waiting for her guidance for this next prelim 2019. So I request Manisha ji to please come and guide our students. So all of you are studying for 2019 prelims, is it? Okay, so because I was told ki thoda pudcha varshit asel, and how many of you understand Marathi here, all of you? Just okay, then I'll take in English maybe. So basically 19 prelims is something that I think you've already studied a lot of things. You must be doing your revision now, right? And you must be solving a lot of test papers. So I would leave the prelims to you guys, and I would mainly focus on mains now, considering that is more important. You have to clear prelims in any state, like any case, that's your goal. Once you go there, and then you can give your 100%, because clearing prelims actually boosts a lot of confidence. It gives you an edge, because then you see ki thoda sa, like, you can start studying immediately once you know that you've passed a cutoff mark, say. So basically I will be talking about mains now, and mains mein what is important is we have optional and GS. We have optional, we have GS, and we have SA, right? And optional makes a huge difference, because you need to choose your optional very wisely. Little bit about myself, I'm going to say, I have given 2016, like, consider this as my first attempt. I scored very well in my GS. I scored one of the topmost marks. I got in SA, I got 162, which was top that time. But then I scored only 180, like 185 in my law optional. And because of that, I could have been in top 100, I got 833 rank. So it makes a huge difference as to what optional you're choosing. Don't go for an attempt just because, you know, you're prepared for one stage of the exam. Start your preparation at least 1 year before. And then, how do you plan that year? Have you done that planning, or you want me to go through that also? What is it you want? Go through that, right? So this is it. This is going to be our main thing. In a year, we start, suppose from June to June, right? And we start our prelims, say, March, mid-Feb, for people who are very scared of prelims, like people who think that, you know, prelims is my weakness, I can't do without it, so I need to, like, focus. So you can start in mid-Feb, cover your basic books. We have seven basic subjects for each. We have a standard book. You are aware of those standard books, right? Ki kiske liye kya karna hai. So those things, then you have current affairs, and you are doing this, say, by April. You are finishing your entire portion. Okay, if you want to write this, you write it, okay? Because it matters a lot as to when you finish your portion and when you start your questions, and then revision also. So you are doing PT 365, and you are also doing your portion. And once you are done with that, then you start with your revision, right? But what do you revise? You know, by the time you are studying, your first reading, second reading is done. Now you have, like, topics, like, say, you take Shankar IAS. Shankar mein you have critically endangered, whatever. You have environmental, COP 19 se leke jo bhi hai, usme kya kya aata hai. Do we revise everything? No, we don't. Yeah, you see the trend. Now where do you see the trend? You see the trend in your current affairs. You check what is going to happen there.
then if there is some, you know, some celebrity has killed certain animal, or you know, bad Diversity Act came in and they said ki ye isko kya bolte culling shuru hai ya fir kisi ka poaching ho raha hai. These are important facts, because based on that we are going to revise. Based on that we get an idea ki what is going to happen. Like abhi kuch kisi ka GSAT ka launch hua hai, but then GSAT kya hai pata hai hamein? That's what you want to revise. So make a notes. Like what I would do is, like, I would have a small diary. Like I still carry that diary. Like whenever I have to write, I'll just write like 3-4 points and that's it. If I'm going around, I'll just have a look. कि हाँ ऐसा करना है वैसा करना है. तो ये हो गया तुम्हारा लिटिल बिट ऑफ लाइक एंटायर पोर्शन कवरेज ईडी 365 या फिर जो भी तुम्हें दूसरा लिखना है. एंड देन माई स्ट्रैटेजी वॉज टू सॉल्व एटलीस्ट 40 क्वेश्चन पेपर्स. दैट्स व्हाट आई डिड, बिकॉज मेरे लिए भी बहुत वीकनेस था, प्री का थोड़ा डर था. सो दैट्स व्हाई आई वाज लाइक कि हाउ डू आई रिमूव दैट डर, टू सॉल्व मोर क्वेश्चन. एंड देन उसमें क्या होता है, देन यू गेट एन आइडिया एज टू व्हाट इज योर वीकनेस. सपोज हिस्ट्री वॉज माई गुड पॉइंट, पॉलिटी वॉज गुड, बट साइंस बहुत ही बकवास था. देन आई वॉज लाइक ओके आई हैव टू यू नो कीप फोकस ऑन दिस एरिया. तो ऐसा सब हो गया था, आई कुड डील विद इट. एंड देन कॉन्स्टेंट रिविजन, लाइक इन फर्स्ट मार्क्स आई गॉट से 75, कुछ भी नहीं था, लाइक कुछ भी नहीं था. देन वेरी स्लोली 80 मे बी, देन आई गो बैक अगेन टू 75. बट डीमोरलाइज नहीं होना है, करते रहना. एंड एवरी 10 डेज यू आर मेकिंग अ टाइम टेबल. अब टाइम टेबल कैसा बनाया मैंने कि मैं आज ये पढ़ूंगी, दूसरे दिन ये पढ़ूंगी, ऐसा सब आई एम कॉन्स्टेंटली डूइंग इट. उसमें से 75% आई एम कम्प्लीटिंग, 25% आई एम नॉट एबल टू कम्प्लीट, बट दैट शुड नॉट डिटर अस, दैट डजंट मैटर. लाइक यू नो, क्योंकि हम फिर भी दे रहे हैं, लाइक यू कॉन्स्टेंट. सो आफ्टर एवरी 10 डेज आई वुड सजेस्ट मेक अ टाइम टेबल. लाइक यू, दिस इज अ ब्रॉड टाइम टेबल यू हैव मेड. Then you make a small timetable. Every 10 days you are revising ki ha, this I was supposed to do but I didn't do. And in that timetable you can also include the smallest of details, like president election karna tha mujhe. President mein kya kya tha, arey article, you know, article say 72. Ya phir death penalty hai. Ye portion bachai, that also you can write down. Ki this, I was supposed to do this and I didn't do it. Toh ye thoda thodi cheeze for prelims, because prelims is very factual and it helps a lot. It helps because also when you write your mains, the stats are going to come to you. So I understand you have to distinguish. You have to distinguish between stages, definitely. But when you do this, make it a point that you are qualifying prelims. कि तुमको qualify करने ही वाले हो, तुम जाने next stage जाना ही है तुम्हें, तो तुम्हारी जो factual information है वो ready है, तुम्हारी जो conceptual understanding वो ready है. क्योंकि conceptual आजकल क्या है ना, वॉट हैपन्स इज प्रिलिम्स इज दे डोंट सी कि हाउ मच डेटा यू हैव, हाउ मच कैन यू मग अप, बट मोर ऑफ कंसेप्चुअल. कि जी सैट में बहुत सारे ऐसे बहुत क्लोज्ड ऑप्शंस थे कि ये इसका आंसर क्या है बस. सो दैट कंसेप्चुअल क्लैरिटी ऑल्सो हेल्प्स यू इन मीन्स. सो ऐसा कुछ नहीं है, इवन इफ यू आर स्टडिंग फ्रॉम फेब टू से जून, यू आर स्टिल स्टडिंग. सो इट डजेंट मैटर यू आर कि अरे प्री कर रही हूँ मीन्स का क्या होगा, ऐसा कुछ नहीं है. बिकॉज योर जी एस विल बी डन, your GS will be done by the time you write your finish your prelims and immediately 2 days. So score भी ऐसा लाना है ना कि edge पे नहीं रहना है, तो डर लगा रहेगा हमेशा कि अरे अब तो मेरा स्कोर पता ही नहीं क्या है. और ठीक है, दिस इज़ वन थिंग, लेकिन कि ठीक है तुम एच पे हो रहे हो, फॉरगेट अबाउट इट, स्टार्ट स्टार्टिंग. बिकॉज अल्टीमेटली यू नो यू नेक्स्ट ईयर ऑल्सो यू गोइंग टू गिव, पता ही है इसमें prelims नहीं हुआ तो next year करना ही पड़ेगा. तो why don't we do, we have a duster. सो वी नो कि ये करना ही पड़ेगा हमें. सो दिस इज द थिंग. नाउ लेट्स स्टार्ट विद द मेन्स थिंग. नाउ यू स्टार्टेड प्रिपेयरिंग फ्रॉम व्हेन, जून, राइट? जून से तुमने शुरू किया. सबसे पहले तुम सिलेबस उठाते हो, सिलेबस में देखते हो कि क्या है, जीएस देखते हो, ऑप्शनल देखते हो. सो क्या है, कितना है और कैसे करना है, देयर आर 3 थिंग्स वी नीड टू लुक. सबसे पहले तो तुम क्यों करना है ये भी डिसाइड करोगे कि मुझे IAS क्यों करना है. अब तुम्हें कितने टाइम हो गया, हाउ मच टाइम डू यू हैव, आई हैव बीन प्रिपेयरिंग फॉर सिविल सर्विसेज फॉर 3.5 ईयर्स नाउ, दैट्स अ लॉट ऑफ टाइम. सो यू नीड टू बी वेरी सिंसियर, यू नीड टू बी वेरी हार्ड वर्किंग, डेडिकेशन चाहिए, कंसिस्टेंसी चाहिए. सो ऑल दिस थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. सो यू हैव टू मेक श्योर कि यू आर चूजिंग सिविल सर्विसेज फॉर द राइट रीजन.
You said it will take you to places. It will keep you on the direction. It will keep you on the track. तो क्यों करना है, क्या करना है? अब सिलेबस देखा हमें, हाँ हाँ ये करना है. अब कितना करना है? स्मार्ट वर्क भी चाहिए हमें. अभी सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जब कैसा करना होता है ना, इसमें हमारा स्वॉट दिखता है. स्वॉट तुमको पता है ना, व्हाट इज स्वॉट? हाँ, स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज, थ्रेट्स. सो माई स्ट्रेंथ वॉज माई राइटिंग स्किल. माई स्ट्रेंथ वॉज सोशल सब्जेक्ट्स. सो आई मेड श्योर कि मेरी जो स्ट्रेंथ है वो और भी बढ़े, उसको और भी, जैसे मेरे हॉबीज़ हैं उसको मैं और ऐसे एनहांस करूँ कि मुझे मेरे जीएस में रिफ्लेक्ट हो. ऐसे में रिफ्लेक्ट हो गया. वीकनेसेस ऐसी होनी चाहिए, जैसे मेरी वीकनेस क्या आती कि मुझे फैक्चुअल डेटा याद ही नहीं रहता, मुझे कभी कभी कॉन्फ्लिक्ट करना नहीं आता, या फिर कभी कभी मैं व्हाट आई वुड डू इज आई वुड डाइवर्ट, लाइक क्वेश्चन पूछा है ये और मैं लिख रही हूँ सब समथिंग एल्स ओनली. सो दैट हैपन्स. सो दीज आर द वीकनेसेस दैट यू नीड टू आइडेंटिफाई इन योर सेल्फ. क्या ऐसा मेरे साथ हो सकता है कि इफ़ आई राइट एन ऐसे, आई नो कि मुझे ऐसे लिखना है, इस लाइन पर लिखना है, मुझे पता है कि स्किल जो मेरा जो ऐसे पढ़ेगा, दैट पर्सन इज गोइंग टू लाइक माय ऐसे, ही इज गोइंग टू और शी इज गोइंग टू रीड माय ऐसे एंड शी माइट गिव मी मार्क्स. बट इफ़ आई वॉन्ट एन एज, आई नो कि मुझे स्पेसिफिक लिखना है, आई हैव टू कवर माई, दिस डाइवर्जन हैज टू गेट एलिमिनेटेड. सो दिस इज समथिंग दैट यू नीड टू एनालाइज फॉर योरसेल्फ कि व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स, यू नो, something that you must do. So you started the syllabus, you saw what is there to be done, you identify, in the process you are going to identify this. But preliminary to assessment kar sakte ho na tum ki this is what I have done till now, so I know ki isme mujhe itna hai, ya fir you see GS1 hai, GS1 tumhe bahut pasand hai to tum pehle ye kar lete ho. Jaise mera aisa tha ki I like a subject, I read a subject, it gives me more, it becomes interesting for me. It gives me a little bit of confidence also. कि हाँ एक तो हुआ है मेरा, काफ़ी अच्छे से हुआ है. Then I move on to something like say GS3 economics was something I was terrified of. But when I started studying economics, because I had studied other things also, I started loving economics. क्योंकि एक हमें background मिल जाता है, background मिल गया है तो हम उस subject में deep में जाते हैं तो हमें और पता चल जाता है. And because we have 1 year, we have little bit of time in our hand, so we can focus on things in detail. इसलिए 1 year स्ट्रैटेजी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है. जो मैंने की थी तुम कौन सा भी क्लास करके कर सकते हो, दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम. कि ऐसा नहीं है कि मेन क्लास ही होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है. बट वॉट एवर क्लास यू डू, डू इट वेरी सिंसियरली. ऐसा नहीं होना चाहिए कि 1 day यू आर गोइंग, नेक्स्ट डे यू आर नॉट गोइंग. तुम सोचते हो कि अरे ये तो कुछ हेल्प ही नहीं कर रहा है, ऐसा मत करो. बिकॉज इवन इफ यू गेट 1%, यू आर स्टिल गेटिंग 1% आउट ऑफ 100. बिकॉज इनके पास कुछ तो होगा जो तुम्हारे पास नहीं है. So you will take it some. So suppose 3 hours you go to the class, okay? 3 hours you are going. So you are making notes. Notes are helping you in writing practice. Writing practice बहुत ज़रूरी है, because you are going to write continuously for 4 days, every day 6 hours. By the time you are on the last paper, I remember 2016 में मैंने जो attempt दिया था, मेरा law optional का last paper था. मेरे पास दिमाग कुछ नहीं आ रहा था. आई कुडंट थिंक ऑल्सो बिकॉज यू आर दैट एग्जॉस्टेड टू राइट एनी थिंग. सो इट इज़ दिस टाइम यू रियलाइज कि तुम्हारा प्रिपरेशन कितना इंपॉर्टेंट करता है, मैटर करता है. बिकॉज तुम वही लिखोगे जो तुमने अब तक पढ़ा है, इनोवेशन थोड़ा कम हो जाता है. इस बार ऑप्शनल के लिए बहुत टाइम था, वी हैड 5 days, सो इट वॉज बिट रिलैक्सिंग. बट नॉट नेसेसरी विल बी दैट लकी ऑलवेज. सो यू मेक श्योर दैट यू हैव योर नोट्स प्रिपेयर्ड, लाइक व्हेनेवर यू आर स्टडी. फर्स्ट टाइम यू स्टडी यू जस्ट रीड NCERT. तुमने शुरू किया NCERT, तो सबने पढ़ा होगा कि नहीं पढ़ा है? हाँ. सो NCERT जब तुम शुरू करते हो तो कहाँ से शुरू करते हो? पहली बुक लेते हो, यू रीड, यू डोंट अंडरस्टैंड, राइट? यू जस्ट रीड, ओके, मे बी यू अंडरस्टैंड से 10%, 20%, यू रीड अगेन. दिस टाइम यू मे बी यू मेक स्मॉल नोट्स हियर इन अ सेपरेट पेपर कि हाँ यू नो दिस, ओ आई मिस लास्ट टाइम, मुझे ये समझ ही नहीं था, मुझे थोड़ा याद आ गया, ओके. एंड देन थर्ड टाइम यू स्टार्ट मेकिंग नोट्स देयर ओनली. अब ऐसा आ गया कि अरे ये तो हाँ ये तो नॉर्मल है. यू नाउ यू आस्क मी वॉट इज द होल पॉइंट ऑफ मेकिंग नोट्स इफ यू आर नॉट यून गोइंग टू गो बैक टू दोज नोट्स. ट्रस्ट मी इट हेल्प्स, ट्रस्ट मी इट हेल्प्स इन नॉट ओनली राइटिंग, इट हेल्प, इट गिव्स यू स्ट्रक्चर, बिकॉज दिस स्ट्रक्चर गेट्स रिफ्लेक्टेड इन योर मेन्स. दिस स्ट्रक्चर इज गोइंग टू लेट यू थ्रू ऑल GS पेपर्स. This structure will give you an idea as to how to approach an essay when you don't have any framework.
जैसे इस बार इतनी आशा, आई थिंक यू वुड नो मे बी, आई डोंट नो, एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक्स थे कि पता ही नहीं था ये ऐसे क्या है, क्या लिखना क्या है, पता ही नहीं था. बट बिकॉज आई हैव बीन प्रिपेयरिंग सो मच ऑफ राइटिंग, ये है ये है, ऑल्दो आई डोंट गो बैक एंड रीड इट, गिव मी एन एज कि हाँ ठीक है चलो मैं ये तो डाल ही सकती हूँ, वो तो कवर कर ही सकती हूँ. जैसे मैंने आर्ट एंड कल्चर पढ़ा, आर्ट एंड कल्चर में ना हम हमेशा देखते हैं कि एंशंट आता है, मेडिवल आता है, मॉडर्न आता है. सो क्या होता है ना, अब जब मुझे ऐसे लिखना था तो एक हिस्ट्री के ऊपर था. आई वुड हैव कवर्ड अदरवाइज ओनली वन एस्पेक्ट ऑफ हिस्ट्री कि एंशंट है, बुद्धा ने ये बोला, जैनिज्म ये आया, मौर्यन पीरियड ने ये किया, ऐसे सब करती है. बट देन आई वाज लाइक कि इवन दिस इज हिस्ट्री, मॉडर्न इज ऑल्सो हिस्ट्री फॉर अस, सो व्हाई नॉट गिव दैट एस्पेक्ट एज वेल. सो दिस इज वॉट यू आर डूइंग वेन यू आर मेकिंग नोट्स, वेन यू आर रीडिंग एनसीईआरटी. Now in June, when you start in June, first 15-20 days you are doing all this. You are going through portion, you are understanding, you are attending classes. Now the most important part is your optional now. If I don't know if you people will have optional or not, but since you have it now, you prepare it because next year I don't think they'll take it out. तो जब तक है तो उसको make use करो. मुझे लगता था कि option निकाल देना चाहिए. ऐसे मैंने बहुत, क्योंकि मुझे बहुत कम marks आए थे. अब जब इस बार बहुत अच्छे मार्क्स आए तो आई एम जस्ट लाइक ओ इट मेक्स अ ह्यूज डिफरेंस. सो व्हाई नॉट मेक इट योर स्ट्रेंथ देन. ला लो 300 मार्क ले आओ यार, कोई बात नहीं. आइडेंटिफाई के लिए मैं सबसे पहले ऑप्शन में क्या चाहिए तुम्हें, इंटरेस्ट चाहिए. बेटा तुमने सॉर्ट कर लिया है, तुम्हारी राइटिंग स्किल अच्छी है तो मैंने सोशोलॉजी लिया. अब तुम्हारे डायग्राम्स अच्छे, ज्योग्राफी ले लो, मगर ज़्यादा करते हो हिस्ट्री ले लो, कुछ भी वॉट एवर एनालाइज करो, ज्वाइन अ क्लास. I don't recommend classes, but that's the way it is. That's how it works. But be practical. Maybe in future when you become IAS officer, give guidance. Maybe I have come. So then that's how it works. But for now, classes are important because classes give you an edge. Especially in Delhi, when you have come so far from your place, just to get that extra opportunity that you get. So utilize it. I know economy can be an issue. Lot of stuff. बट क्लासेस तो आजकल इंटरनेट पे भी अवेलेबल है ना, तो सब कुछ है. तो फ्रेमवर्क मैंने जब ऑप्शनल पहली बार जब चुना था तो लॉ चुना था बिकॉज आई हैड डन लॉ, 5 साल किया था, अच्छे टॉप रही हूँ, सब किया है, मुझे लगा मिल जाएंगे. बट ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है. यू कॉन्ट टेक UPSC वेरी कैजुअली एट ऑल. यू कॉन्ट बी लाइक कि हाँ हो जाएगा कर लूँगी मैं, ऐसा नहीं होता. जबकि मेरी वो सबसे हाईएस्ट स्ट्रेंथ थी, फिर भी नहीं कर सकते ऐसा. सो यू नीड टू आइडेंटिफाई कि ऑप्शनल में तुम्हारा जो सिलेबस है वो तुम्हें समझ में आ रहा है. लाइक देन आई पिक्ड अप सोशोलॉजी. आई वॉज रीडिंग फॉर 8 days, आई वॉज रीडिंग ओनली पोर्शन. पढ़ ही रही हूँ, समझने की कोशिश कर रही हूँ. देन आई डिडंट जॉइन एनी क्लास फॉर ऑप्शनल बिकॉज आई डिडंट हैव टाइम. मेरे पास टाइम ही नहीं था. 3 महीने थे मेंस के पहले के. दैट्स व्हेन आई स्टार्टेड. बट देन दैट्स व्हेन आई डिसाइडेड कि स्मार्ट वर्क हो सकता है. कि स्मार्ट वर्क कैसे होगा, यू पिकअप लाइक आई हैड ऑल द बुक्स दैट एवरीबडी रिकमेंड्स कि तुम हैलम्बस लो, तुम नागला लो, तुम इग्नू के नोट्स लो, तुम और भी जो नोट्स आते हैं सब ले लो. बट देन यू कैन नॉट रीड एवरीथिंग, यू हैव टू गो थ्रू इट. पहले 1 महीना डिटेल में जाओ, कोई बात नहीं, इट्स ओके, टेक योर टाइम. इवन इफ यू गिविंग मोर टाइम, डू इट. अब तो तुम तो 1 महीना शुरू कर रहे हो तो दैट मीन्स यू कैन गो इन डिटेल. बट ऐसा भी नहीं कि थीसिस कर लो पहले मंथ, मे बी 1.5 months, यू कैन डू थिंग्स, यू कैन गो थ्रू थिंग्स, यू कैन मेक नोट्स, एंड दिस इज योर हैबिट. ओके, क्या कर रहे हो, कितना कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, दिस इज योर हैबिट. यू आर गोइंग टू मेक नोट्स, सो नोट्स आर गोइंग टू स्टे विथ यू. सो वेन यू आर रीडिंग ऑप्शनल ऑल्सो, यू आर अलॉन्ग विथ इंटरेस्ट, यू आर जॉइनिंग अ क्लास, राइट, यू आर अटेंडिंग दैट क्लास, यू आर मेकिंग नोट्स. अब यहाँ पे और एक चीज काम में आती है, वो है कि पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स एंड टॉपर्स के जो ये जो यहाँ पे सब चेक करते हो, जो भी है ना आंसर शीट्स. यस, दैट्स सो देन यू कैन सी कि व्हाट दे हैव डन. बट देन कम अप विद योर ओन स्ट्रैटेजी, लाइक कम अप विद योर ओन स्टाइल, बिकॉज इफ यू गोना कॉपी समबडी एल्सेस, वो क्या हो जाएगा ना, मे बी यू विल डू वेरी गुड इन फर्स्ट 10 answers, लास्ट के 10 जो होंगे उसमें तुम्हारी पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट हो जाएगी. देन इट विल लुक फेक, सो डोंट डू दैट. इट शुडंट बी फेक, इट शुड बी वेरी जेन्युइन. तो हमें नोट्स करते वक्त तुम्हें ये ध्यान में आ जाएगा कि तुम्हारी स्टाइल ऑफ राइटिंग क्या है और तुम एक आंसर को कैसे अप्रोच करते हो. एंड देन
फॉर मी राइटिंग वॉज नॉट एन इशू, तो मैंने ज़्यादा क्वेश्चन पेपर्स दिए नहीं, मतलब जो भी है लिखा नहीं. बट आई वुडन्ट रिकमेंड दैट, आई वुड आस्क यू टू गिव बिकॉज यू आर प्रिपेयरिंग. तो 10-15 दे दो, 10 दे सकते हो तो दे ही दो, उसमें कम मार्क्स आते तो चल जाएगा, दैट्स नॉट एन इशू, ठीक है. बट एटलीस्ट यू नो कि तुम कैसे, तुम्हारे कंप्लीट हो रहा है और कितने समय में हो रहा है, और तुम कैसे चैनलाइज कर रहे हो अपनी थिंकिंग को जो भी तुमने पढ़ा है. हाउ डू यू डू दैट? सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट आई गेस. दूसरी चीज़ ये है कि अब ऑप्शनल में ये तो हो गया, अभी रिविजन तुम्हारी आती है, तो रिविजन तुम कब शुरू करते हो? अभी 4 महीने हो गया तुम्हारा क्लास हो गया. मेरा भाई ही वॉज ऑल्सो प्रिपेयरिंग ऑप्शनल, ही वॉज प्रिपेयरिंग सोशोलॉजी ओनली, एंड ही वुड कंप्लेन कि अरे मेरे पास टाइम ही नहीं है, मैं क्लास कर रहा हूँ, आई कम बैक, आई रीड न्यूज़ पेपर, आई हैव टू स्टडी जीएस. व्हाट द फक, व्हाई आर यू हियर? यू हैव टू डू इट, देयर इज नो अल्टरनेटिव टू योर हार्ड वर्क. यू सिट हियर फॉर 16 आवर्स, यू सिट हियर फॉर 20 आवर्स, डू इट बिकॉज दैट्स हाउ यू हैव टू डू. एंड देन जस्ट बिकॉज आई टेल यू डोंट डू इट, डोंट डू इट फोर्सफुली ऑल्सो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए. दैट्स आई क्यों करना चाहिए, दैट विल कीप यू इन फोकस, कि हाँ डेडिकेशन है, करना ही पड़ेगा. देर आर टाइम्स आई वुड टेक 8-8 डेज का ब्रेक, मतलब पढ़ती ही नहीं थी, आई वुड नॉट स्टडी एट ऑल एक्सेप्ट फॉर न्यूज़ पेपर मे बी. सो ऐसे भी फेजेस आ सकते हैं वेयर यू आर स्टडिंग 2 months और मे बी 1 month, एंड देन यू रियलाइज की आई एम नॉट एबल टू स्टडी. रिलैक्स, लाइक इट्स ओके, इट्स फाइन, टेक योर टाइम, बट देन कम बैक because you are also preparing timetable, right? So you have to be accountable to yourself ki main kitna, how much am I giving, am I able to do whatever I have decided. And then guidance also helps here. Fir option mein kya ho jata hai na, because you are taking classes so you have your teachers, jo bhi subject hota hai, they constantly keep improvising ki ha ye likho ye mat likho. But tum to sunoge to sabki na, सुननी तो पड़ेगी. बट एट द एंड यू विल डू वॉट एवर यू थिंक इज राइट, यू विल लिसन टू मी ऑल्सो, यू विल राइट डाउन ऑल दिस थिंग, जॉट डाउन. आई वुड ऑल्सो डू दैट, 10 पार्ट लिखते हैं कि क्या करना है क्या करना है. बट एंड डू इफ इट्स गोन हेल्प यू, ओके, लाइक इट हैज टू हेल्प यू बिकॉज अदरवाइज इट डजेंट मेक सेंस. तुम कर रहे हो नहीं रहा है, सो इट शुडन बी लाइक दैट. न्यूज़ पेपर पढ़ना ही है, सो वेन इट कम्स टू जीएस न्यूज़ पेपर इज वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज newspaper is giving you opinions personally, it is telling you how to think and what to think, both the things. It is giving you idea about abhi pulwama hua tha, election chal raha hai, ye chal raha hai, whatever you write in the exam is not your own, nothing is your own, you are not original, you are taking it from somewhere. So if you are going to take things from somewhere, take it rightly na, jo exam ke liye chahiye wahi le lo, phir baad mein improvisation ho sakta hai because you are also analyzing, isliye. सो न्यूज़ पेपर इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. फर्स्ट पेज पढ़ो क्या है, अच्छे से पढ़ो, बीच में स्किप कर दो, एडिटोरियल्स की नोट्स बनाना है, उसको पढ़ते हो नहीं पढ़ते दैट्स एन इशू ऑल टुगेदर डिफरेंटली, उसको रिवाइज करना होता है, डजंट मैटर. बट आई एम गिविंग वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स ऑन नोट्स, रिमेंबर आई एम रिपीटिंग इट अगेन एंड अगेन, इट हैज हेल्प मी ट्रिमेंडसली. I'll tell you a little bit about myself, ki what happened to me when I started my preparation and when I was actually giving my exam. 2016 exam, I started in 2015, I did 1 year coaching, I was doing all these things except for optional, okay. Option nahi kiya tha maine kyunki mujhe laga law mera bahut strong hai. Maine shuru kiya 15 mein, pure class kiya 16 ki bhi bahut acche se prelims thi, I was ahead in prelims by 122 मिले थे एंड कट ऑफ आई थिंक 116 या कुछ तो था या 115 था, ऐसे कुछ तो था. सो 7-8 मार्क्स लीड था मेरा, सो दैट ऑल्सो गिव मी लिटिल बिट ऑफ कॉन्फिडेंस. 2016 में पहले दिन पे, प्रीलिम्स के दिन पे, मेरे पापा, माय फादर वाज डायग्नोस्ड विद अ वेरी इन्फेक्शियस समथिंग, सो ही वाज एडमिटेड फॉर 2 months, 2.5 months. आई जस्ट हैड 15 डेज विथ मी, 15 डेज टू कवर प्रीलिम्स, सॉरी टू कवर मेन्स, एंड प्लस 1 month टू रिवाइज एंड सॉर्ट ऑफ थिंग्स, बिकॉज क्या करोगे 1.5 month में, तुम क्या क्या कर सकते हो. एंड आई वॉज सैचुरेटेड ऑलरेडी विद द लॉट ऑफ हॉस्पिटल वर्क एंड ऑल दोज थिंग्स. सो वैन आई कम बैक, ऑल आई हैव इज माई नोट्स, और मैंने जो क्लास किया था उसके नोट्स. आई कैन नॉट गिव एनी थिंग एक्स्ट्रा इन दैट 1.5 month. आई एम रीडिंग न्यूज़ पेपर एंड आई एम डूइंग दिस, आई गिव अप. बट माई 2016 का जो स्कोर आया था,
एस में मुझे 162 मिले थे, हाईएस्ट मिले थे. जीएस में 430 मिले थे दैट टाइम हाईएस्ट. एथिक्स में आई थिंक 115 मिले थे, अगेन गुड. इन लॉ आई स्कोर्ड 185 या 180 टोटल मिला के. सो दिस इज व्हाट आई एम टेलिंग यू कि नोट्स हेल्प, नोट्स हेल्प नॉट ओनली नाउ लेटर ऑन ऑल्सो हमेशा हेल्प करेंगे, इंटरव्यू में भी हेल्प करेंगे. यहाँ पे मुद्दा ये बताने का ये है कि वी थिंक वॉट एवर स्ट्रेंथ्स आर आर गोइंग टू बी विद अस वी नेगलेक्ट इट. डोंट डू दैट. स्ट्रेंथ्स को भी हमें ठीक से करना है एंड वीकनेसेस को भी करना है. सो इक्वल इंपॉर्टेंस देना है. ऐसा नहीं है बिकॉज स्ट्रेंथ विल एनहांस योर मार्क बट वीकनेस विल टेक यू बैक. अभी इस अटेम्प्ट में क्या हुआ है, 33 लुक्स वेरी गुड, पेपर में बहुत अच्छा लगता है. बट आई नो कि मेरी वीकनेस इस पर क्या हो गया है, मैंने स्ट्रेंथ को फिर से नेगलेक्ट कर दिया. मुझे लगा जीएस बहुत अच्छा है, सोशो के लिए कम टाइम है, सोशो करती हूँ. पूरा 2.5 महीने में सोशो कर रही थी, ख़त्म ही नहीं हो रहा था. दिस वॉज बैड प्लानिंग फॉर मी क्योंकि मैंने जो 17 के बाद जो मेरा जॉब चल रहा था, जो भी चल रहा था, वॉट एवर आई वॉज डूइंग विद विजन एंड ऑल दोस, तो अगेन आई साइड ट्रैक. फिर हुआ क्या, आई गॉट 137 विच वॉज वेयर आई कुड हैव स्कोर्ड 150 इन एसए. ओके आई गॉट 79 इन जीएस 1. पैथेटिक मार्क्स. ओके इट फील्स नाइस टू हैव अ गुड रैंक बट आई एम जस्ट टेलिंग यू, आई एम जस्ट एनालाइजिंग माई सेल्फ कि वेयर योर वीकनेसेस एंड स्ट्रेंथ्स कैन टेक यू अगर तुम उनको साइड ट्रैक कर सकते हो. 10102 ओके एवरेज मार्क्स जीएस 234. देन 4 जीएस 4 में मुझे काम आया मेरा सोशो 131 मार्क्स. तो ये होता है कि एक्सेप्शनल हो गया है यहाँ पे बट यू माइट नॉट बी लकी एवरी टाइम राइट. अब मैं लकी होगी यार, अच्छे मार्क्स मिल गए सोशो में, अच्छे मार्क्स मिल गए, बट दिस में नॉट हैपन टू यू. सो मेक श्योर दैट यू आर एक्चुअली वर्किंग. मेरे को तो लगता है कि मैं तो फिर टॉप 10 में आ सकती थी. दिस इज यू डोंट वॉन्ट टू गिव योर सेल्फ दैट स्कोप कि अरे मैंने तो मैं करना चाहिए था पर मैं कर नहीं पाई. डोंट डू दैट. दैट इज हैपन अ लॉट टू मी कि मैं कर सकती थी मैं नहीं कर पाई. सो कीप वर्किंग कॉन्स्टेंटली, कीप वर्किंग डेली. हमने ऐसे क्या किया था, आई विल टेल यू लिटिल बिट ऑफ ऐसे ऐसे में क्या करना है सो दैट यू गेट अ ब्रीफ आइडिया एज टू हाउ थिंग्स शुड वर्क एंड वॉट स्ट्रैटेजी यू नीड टू फॉलो. ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट होता है बिकॉज ऐसे गिव्स एन एज डायरेक्टली 150 मार्क्स नहीं मिलेंगे कहीं पे तुम्हें. जीएस में बिल्कुल नहीं मिलेंगे, कितना भी अच्छा कर लो दे विल कीप यू इन एवरेज. टॉप मार्क्स जो कनिष्क है ना, इज गेटिंग 116 115, इज वेरी कंसिस्टेंट इन हिज मार्क. 360 तो चलो उसको एक बैट्स मिल गया इसलिए एज मिल गया, बट अदरवाइज इज वेरी कंसिस्टेंट, एक्सेप्शनल नहीं है कहीं पे. दैट्स वन स्ट्रैटेजी. बट ऐसे में करना है हमें फिर, अगर ऐसे तुम्हारा बुरा है, यू आर सिलेक्टिंग 10 टॉपिक्स आफ्टर मेन्स. दिल्ली का और एक फायदा है कि वॉट एवर क्लासेस देर आर देयर हियर वो सर्कुलेट करते हैं. टॉपिक्स आर गोइंग टू फ्रॉम समवेयर नियर टू दैट ओनली. सो यू चूज 10 टॉपिक्स. नाउ इट्स योर अप्रोच, यू आर चूजिंग 10 टॉपिक्स, हाउ डू यू अप्रोच इट. पहले तो हम थीमेटिक इस पे बेस पे करेंगे. सपोज मैंने सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिकल एनवायरमेंटल टेक्नोलॉजिकल लॉट ऑफ थिंग्स बट देन आई कैन नॉट लिमिट माय थीमेटिक्स रिजिडली. लाइक सपोज अ पेपर, अब इस बार ऐसे के जो टॉपिक्स आए थे उसमें मैं ये कहीं अप्लाई नहीं कर सकती थी. लाइक सेकेंड एटलीस्ट इन सेकेंड इंस्टेंस आई कुडेंट हैव डिवाइडेड माई ऐसे इन इकोनॉमिक पॉलिटिकल सोशल बट इट गिव्स मी अ फ्रेमवर्क. फिर मैंने उसको एंशियंट मेडिवल मॉडर्न पे कर लिया, एक आइडिया मिल जाती है कि फिर एंशियंट में फिर देन आई कुड हैव बीन लाइक हाँ इसमें मैं ये डाल सकती हूँ, कल्चरल डाल सकती हूँ या फिर मोर ऑफ रिलीजियस डाल सकती हूँ, समथिंग टू यू नो लुक फॉरवर्ड टू बिकॉज देन यू गेट अ स्ट्रक्चर. सो इफ यू आर कवरिंग 10 टॉपिक्स एंड यू आर मेकिंग अ थीमेटिक थीम वॉट एवर थीम फॉर दोज टॉपिक्स, यू आर एक्चुअली गिविंग योर सेल्फ और मेकिंग योर सेल्फ थिंक इन अ डायरेक्शन. तुम स्ट्रक्चरिंग कर रहे हो और तुम जब वहाँ पे करोगे तो तुम टॉपिक पढ़ते ही तो यू गो टू लास्ट फेल एंड यूल बी लाइक दिस. अब मेरा और एक चीज़ है, मैं कभी माइंड ब्रेन स्टॉर्म नहीं करती. आई पिक अ टॉपिक एंड आई स्टार्ट राइटिंग बट डोंट डू दैट. दैट्स बिकॉज आई राइट, दैट्स बिकॉज आई ब्लॉग, तो वो चल जाता है. तो मेरे एसेज ना थोड़े से डाइवर्ट हो जाते हैं, थोड़ा डाइवर्जन आ जाता है मेरे से क्योंकि मैंने उसको ब्रेन स्टॉप नहीं किया है, थोड़ा इधर उधर हो गया है. पर तुम्हें ऐसा नहीं करना है,
तुम लास्ट फेज पे जाओगे, तुम थीम पे जो भी है करोगे, अब ऐसे ऐसे ऐसा नहीं होना चाहिए ना कि इस बार एक बॉर्डर मैनेजमेंट में एक कैसे आया था, राइट? मेरे बहुत सारे दोस्तों ने लिखा एंड दे मेड इट लाइक अ ज्योग्राफी ऐसे ऐसे हमेशा एनालिटिकल होता है. ऐसे इज ऑलवेज अबाउट अ पर्सपेक्टिव, इट्स अबाउट यू नो एन अंडरस्टैंडिंग दैट यू हैव डेवलप्ड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. सो यू मेक श्योर दैट व्हेन यू आर राइटिंग एन ऐसे यू आर गिविंग अ होप ऑल्सो. यू आर एनालाइजिंग द इशू एंड द एंड व्हाटएवर. सो ऐसा होना चाहिए तुम्हारे ऐसे में, इट शुड रिफ्लेक्ट. Now this is a very broad thing. And individually when you write your essays, you'll come to know about your again strengths and weaknesses. And what are the things that you need to work upon. And that's why your individual hard work is very important. No matter what I tell you, unless you don't practice it, it's not going to work. So you make sure that you're doing analysis and you're giving somebody, you're going to the class, I mean you go to any class, you get it checked. Or you put अपलोड कर दो वेर एवर, लाइक हु एवर कैन हेल्प यू. डोंट फोर्स पीपल, ओके? डोंट डू दैट, इट डजंट वर्क लाइक दैट. लोग अच्छा नहीं करेंगे रिव्यू नहीं तो. ऐसे में और एक चीज़ हो सकती है कि जो हमारा इंट्रोडक्शन और तुम्हारा कंक्लूजन है ना, उसमें थोड़ा सा साइंटिफिक हो जाओ. अब इंट्रो में कैसा होता है कि इधर योर इंट्रोडक्शन इज लिटिल आउट ऑफ द वर्ल्ड. जैसे तुम सोचते हो कि स्टोरी डाल दी कि पावर्टी पे था, लाइक पावर्टी की डेफिनेशन तो सबको आती है, लाइक वी नो व्हाट इज पावर्टी, बट उसको थोड़ा सा आर्टिस्टिक बना सकते हैं. कैसे? द पीपल हु यू नो हु डोंट हैव फूड टू ईट, पीपल हु यू नो फॉर देम यू नो मेडिकल एंड एजुकेशन इज अ लग्जरी, समथिंग लाइक दैट. लाइक थिंक अबाउट इट. लाइक सपोज यू आर अ पुअर पर्सन, हाउ वुड यू लाइक इट. क्या होता है ना, इफ यू राइट अ सिंपल थिंग ना, तो वो थोड़ा सा डिसइंटरेस्टिंग सा मोनोटोनस सा हो सकता है लोगों के लिए. तो इफ़ यू कैन मेक इट लिटिल योर, अगर थोड़ा इंटरेस्टिंग हो सकता है तुम्हारा इंट्रोडक्शन, तो क्यूज एन एज. आई वुडेंट रेकमेंड राइटिंग नेम्स ऑफ ऑथर्स और पोएटिक लाइन्स और एनी थिंग कोट्स, नॉट नेसेसरी. नथिंग इज परमानेंट इन दिस एग्जाम. इवन वॉट आई टेल यू इज ऑल्सो not 100% like whatever, right? So don't be rigid in your preparation. When if you're giving 1 year, to 1 year mein tum to kitni sari strategy ke sath aa sakte ho yaar. Matlab you can keep on evolving. Ek nahi ho pa raha hai, dusra ho pa raha hai, theek hai? Conclusion mein na tumne jitna cover kiya hai na, uska ek ek line likh dena. Ye maine kiya tha, this is what I had done. So mera conclusion bada bhi ho raha tha और इट वॉज समिंग अप अ लॉट ऑफ थिंग्स, बट इट वॉज समिंग अप विद अ डिफरेंट व्यू. लाइक इट वॉज, आई वॉज इन रिपीटिंग वॉट एवर हैड सेड इन माई अर्लियर पैराग्राफ से. सपोज पावर्टी के ऊपर ही लिखा है मैंने, तो पावर्टी के ऊपर भी आई वॉज गिविंग अ लिटिल बिट ऑफ होप कि लिसन, ओके फाइन, थिंग्स हैव बीन वेरी रॉन्ग, यू नो कल्चरल पावर्टी है, पावर्टी ऑफ थिंकिंग भी है, एंड ऑल दोज थिंग्स आर हैपनिंग, बट वी हैव मोर टू सी, वी हैव कम अ लॉन्ग वे, समथिंग लाइक दैट. लाइक it has to, it can be simple, nothing can be out of world, but how you express it can be out of world. To wo us pe thoda dhyan do. Again in essay newspapers will help, your editorials will help, because editorial language de deta hai tumhe. Tum continuously 1 year paper padh rahe ho na, to tum notes bana rahe ho, to tumhe tum us time aise bhi words choose kar rahe ho jo tumhe nahi aate hain. maybe you are making a diary, you are kind of trying to understand those words. tum likh rahe ho words ko. Now after 2-3 months you'll realize कि those words are coming in your answers. तो ये सारी चीज़ें भी उसमें reflect होती है. So you're enriching your essay with these words also. क्योंकि at times क्या होता है, brevity matters. Brevity is like two three sentences can be you know summed up in one word. That's the thing. You need that kind of edge. You need to work on your weaknesses. If you don't know English, work hard. And when I was in law school, I couldn't stand on a stage. Like I had to do moot course and I couldn't talk in English. So everybody has to start somewhere. So start now, it's never late. You never know how much time you are giving. So do that. Essay will fetch you marks. I'll talk about a little bit of our ethics,
and then we can take your questions. Interview, I'm not going to say anything because interview is the very last stage, and by the time you give your mains and everything, you'll have a lot of people who will be guiding you on a lot of aspect. And if you go for mocks and stuff, something like that, it will definitely like help you. Like you will definitely do well in that aspect. And if not, then we are here. I think Unique is doing a good job. So that way our classes are doing a good job and they'll be here. Ab ethics mein sabse important hai, ethics is little dynamics hai. Dynamic hai in the sense kyunki ye subjective hai, isme tumhari personality reflect hoti hai. अदर जी एस पेपर में तुम्हारी पर्सनैलिटी या फिर तुम्हारी ऑप्शनल में भी तुम्हारी पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट इतनी नहीं स्ट्रांगली हो रही है जितनी एथिक्स में हो रही है, बट इतनी स्ट्रांगली नहीं हो रही है. यहाँ पे तुम ओपिनियंस भी दे रहे हो. नाउ नाउ दिस कैन बिकम योर वीकनेस अगेन और स्ट्रेंथ. लेट्स फोकस ऑन दिस एस्पेक्ट बिकॉज पूरे केस स्टडीज फाइव केस स्टडीज है, वी हैव सिक्स केस स्टडीज. Whatever, like how much ever that is. Mm-hmm. So puri isme tum opinion de rahe ho, analyze kar rahe ho, dynamics cover kar rahe ho. To ethics ka ek cheez hai ki sab to ghar se nahi padh ke aate hain, sabko to sab pata nahi hota hai. To yahan pe again going back to the basics, your newspaper are going to help you, your optional is going to help you, and then you come to the books. Ab books mein tum kya padhte ho? What is the thing that you're studying? Lukman padh rahe ho? Nahi, I think lexicon padh rahe ho. That's what I had studied. Tum Subha Rao dekh rahe ho? I think Subha Rao bhi hai. But these books are like, ye kya hai? Cursory hoti hai. Ek directive hoti hai. They will not tell you exactly. They'll not fetch you marks basically. They'll give you an average marks. But then you have to, if you have to reach 131, then you have to do something else. And what is that something else? Don't be rigid. Opinions apne khud ke develop karo. Jaise environment pe if you're very strong, like suppose mera women rights was very strong, to women rights pe main itna thoroughly kar chuki thi, likh chuki thi, ki wo meri jo case studies hai usme wo aa gaya. To ab ye bolne ke liye you'll be like, are you know, you're saying this and it might, you know, for you it's easy to say it, but for us it might be very difficult. But don't do that, it will help you. थोड़े अपने एथिक्स स्ट्रांग रखो. इट विल हेल्प, इट विल रियली हेल्प, स्पेशली इन केसेस लाइक एनवायरनमेंट. रोज चाय पीने जाते हो, कहाँ जाते हो चाय पीने? एनीबडी हियर? जाते हो ना, यहाँ पे जाते हो ना? किस में चाय पीते हो? या बट यू ड्रिंक चाय इन कप्स राइट? थर्मल कप, पेपर कप्स, ओके. एंड देन यू कैरी प्लास्टिक बॉटल्स. आई डोंट सपोर्ट दिस, सॉरी. I should have told you, I didn't know you're getting me this. So this is something that you'll have to work on. You can give your live examples. Like I started giving examples of my own aspect. You can take, so kya hota hai na, you start justifying. You develop a habit, you start developing that habit, you start giving reasons to those habits, and when you're writing actually answers na, to wo reflect ho raha hai. Aur ye matter karta hai kyunki isme innovation aa raha hai. Aur innovation usme dikhna chahiye kyunki people who's correcting those they'll be like ki are same likha hai, you know, this is what she has written, he has written, everybody same. To wo thoda innovation ban jata hai. Phir bhi tum case studies dekh sakte ho classes ke, market se utha lo, dekh lo ki unka structuring kaisa aa raha hai, wo kis tarike se points cover kar pa rahe hain, and is there anything that you can do to add your thing. But then what happens is this time when I was writing my ethics paper, तो I had done in a very conventional manner कि मैंने ऐसे ही पढ़ा था कि हाँ stakeholder होंगे या फिर subject matter होगा, this is what I'll be doing and everything. But when I read the question paper, I realized कि ये तो बहुत ही simple case studies पूछे हैं उन्होंने. There's nothing that they want me to give. Like they didn't want me to identify an issue. They were like, really अच्छा ये ऐसा है, तुम इसको क्या करोगे? क्या करोगे तो फिर कर डालो ना सीधा, क्या क्या करोगे तो ठीक है, दिस इज व्हाट आई विल डू. रीच डायरेक्टली, हिट द पॉइंट डायरेक्टली इंस्टेड ऑफ बीटिंग अराउंड द बुश. अरे इसमें इतने स्टेक होल्डर्स होंगे, फिर इतना इशू होगा, फिर ये करेगा. उसमें तो एक दो डेढ़ पेज चला क्या, फिर डेढ़ पेज में तुम लिखोगे क्या? सो व्हाई नॉट इफ दे आर आस्क, रीड द क्वेश्चन प्रॉपरली एंड डायरेक्टली हिट द बुलसाय. ठीक है, तुमने ये पूछा ना, ले लो, बीच बीच में डाल देना, फिर ये स्टेक होल्डर्स आते हैं, इतने इतने हैं, ऐसा ऐसा है, तो थोड़ा अलग भी कर सकते हो.
यू नो दैट वे. मेंस का और एक इशू होता है कि वी हैव स्टडीड एवरीथिंग, वी हैव आइडेंटिफाइड एवरीथिंग, बट जब एक्चुअल क्वेश्चन पेपर की बात आती है तो हमें क्वेश्चन ही नहीं समझते. ऐसा भी होता है ना कि हमने पूरे साल पढ़ाई की, यू नो ऑप्शनल भी कवर किया, जीएस भी कवर कर रहे हैं, न्यूज़पेपर के नोट्स भी बना रहे हैं, एवरीथिंग इज अमेजिंग, बट व्हेन वी आर एक्चुअली गिविंग द पेपर्स हमें मार्क्स बहुत कम आ रहे हैं. तो मार्क्स दो चीज़ से कम आ सकते हैं, एक तो हमारे पास है ही नहीं मटेरियल, पर मटेरियल तो होना चाहिए बिकॉज वी आर ट्राइंग टू डू एवरीथिंग. सेकेंडली वी आर नॉट अंडरस्टैंडिंग द क्वेश्चन. अब उसमें एलैबोरेट होता है, उसमें डिस्क्राइब होता है, इवैल्यूएट होता है, क्रिटिकली इवैल्यूएट होता है. What are these words? Firstly, we need to see ki what is the question demanding from us. What is the kind of answer that we are supposed to give. And secondly, usme bhi keywords ho sakte hai na ki planning commission ne kuch bola hai, uske recognition chahiye ya nahi chahiye. Aur bhi aise keywords. So those kind of things you need to identify and see ki how that is working. Aise thoda sa ye bahut hi broader view diya hai maine ki how you are supposed to go in a year. You're supposed to at least touch every aspect of your preparation in 1 year so that when you land up actually writing mains, you're not aware, you're not scared. If you're not scared, you are doing 50% of your work. क्योंकि तुम उस टाइम एग्जाम में सोच पा रहे हो, उस टाइम पर तुम घबरा नहीं रहे हो, एंड यू गिव योर सेल्फ लिटिल फ्रीडम ऑफ थॉट. फ्रीडम ऑफ थॉट आता है तो इनोवेशन आ जाएगा, इनोवेशन आ जाएगा तो मार्क्स भी आ जाएंगे. बट देन अगेन आई एम टेलिंग यू कि मेरे साथ जो हुआ तुम मत करना, अपनी स्ट्रेंथ को एकदम सर के ऊपर मत लेना और वीकनेसेस को भी छोड़ना मत. दोनों को थोड़ा बैलेंस्ड वे से हैंडल करो एंड यू विल बी एबल टू डू इट. एनी क्वेश्चंस नाउ? एनीथिंग? आई होप यू अंडरस्टूड. यू कुड टेक फ्यू थिंग्स फ्रॉम व्हाटएवर आई डू. थिंकर्स को पढ़ने के लिए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए? थिंकर्स एज इन योर विच एथिक्स? ओके, थिंकर्स यार बहुत ही लिमिटेड थिंकर्स है. लिमिटेड इन द सेंस कि वो कुछ आइडियोलॉजी दे रहे हैं अपनी, राइट ना. बेसिक वाले करो, 6-7 करो, बाकी छोड़ो, कुछ ज़रूरत नहीं है, कुछ भी ज़रूरत नहीं है. मेरे आई यू पिक अप माई एथिक्स पेपर, ऑल दो आई एम नॉट गिवन, मैंने लिखी ही नहीं है क्वेश्चन, कहीं पे भी नहीं मिलेंगे, मेरे नोट्स भी नहीं मिलेंगे और तुम्हें मेरे क्वेश्चन पेपर्स या आंसर शीट्स भी नहीं मिलेंगे. विजन में मिलेंगे, वो भी मैंने देख देख के लिखा है, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा. बट इफ़ यू पिकअप माई एक्चुअल यूपीएससी पेपर, उसमें मैंने कुछ नहीं लिखा है, कोई किसी में कोई थिंकर नहीं आया है, सिर्फ एनालिसिस आया है और एक पर्स्पेक्टिव आया है कि यू नो आई थिंक ऑन दिस लाइन एंड इट्स स्ट्रॉन्ग. थोड़ा ब्लैक एंड वाइट हो जाता है एथिक्स में क्योंकि यू हैव टू टेक अ स्टैंड. बट एनालिसिस ग्रे रखो ना, एनालिसिस में तुम अपनी रिजिड थिंकिंग नहीं दे रहे हो. एनालिसिस में तुम बता रहे हो कि तुम इस लाइन पे सोच रहे हो, इस लाइन पे सोच रहे हो, सब लाइन पे सोच रहे हो. यू आर कंसीडरिंग एवरी एस्पेक्ट ऑफ सोसाइटी एंड यू आर गिविंग, यू आर ब्रिंगिंग दैट पर्सपेक्टिव ऑन द टेबल. बट एट द एंड व्हेन यू एक्चुअली हैव टू टेक अ डिसीजन, यू विल गो विद दिस डिसीजन बिकॉज यू विल जस्टिफाई योर रीजनिंग देन. तो तुम इतना अच्छा आंसर लिखते हो तो तुम्हें मुझे नहीं लगता कि यू नीड एनी थिंकर्स फॉर दैट. सोशो में पेपर वन में, पेपर टू में बहुत ही जर्नलिस्ट आया था इस बार. पेपर टू में क्या आया था? मेट्रोपोलिस आया था, वीमेन इश्यूज आए थे, क्या है कि हाँ स्लम डेवलपमेंट कैसे हो गए आई थिंक, और आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्ट क्वेश्चन, बट वेरी लाइक यू नो सोशल PT-65 सोशल इश्यूज का उठाते हो ना, वैसा आया था. अब तुम उसमें इफ यू से कि अब उसमें क्या करना है, तो दैट विल बी लिटिल डिफिकल्ट टू से. तो मैंने जो पूरी जो स्ट्रैटेजी बताई है ना तुम्हें कि अगर तुम इतना लिख रहे हो, इतना नोट्स बना रहे हो, तो तुम जब वहाँ पे पेपर लिखने जाओगे ना बेटा, तुम लिख पाओगे. एंड तुम्हें नाउ अगेन व्हेन यू आर टेकिंग योर ऑप्शनल, यू आर डिसाइडिंग योर स्ट्रेंथ ना. सोशियोलॉजी में इफ यू आर नॉट राइटिंग सोशल एनालिसिस देन यू नॉट फेच मार्क्स. यू अब GS में दे आस्क यू GS2 के, यू नो दे आस्क GS2 क्वेश्चंस, राइट? बट यू आर नॉट सपोज टू राइट GS2 क्वेश्चंस, मतलब उसका you'll have to write from a perspective of GS1. So optional में भी same है. अब optional में मुझे लग रहा था कि सब GS पूछा है, but there was a catch ना, GS पूछा ही नहीं है, sociology पूछा है, sociological analysis पूछा है. Then you decide कि oh this is how I have to go, ऐसा लिखना है.
if you could give me some certain example jisme is saal aaye the, so that I can help you with that also. Jaise kya aaya tha GS2 mein, sorry ye social optional paper 2 mein kya aaya tha, haan to ek bar dekh lena. Bahut generalist tha, bahut hi zyada. Maine actually mera paper itna paper 1 itna ganda hua tha na ki maine do questions ke answer hi galat likh diye. Two big questions, I think 15 marks, pura galat answer. But full confidence se likha tha. To theek hai. So then paper 2 I had decided ki I have to perform well. So paper 2 perform well karne ke liye I said ki I will cover every aspect. In fact I will write whatever thing I can. मतलब सब कवर कर लूँगी मैं. तो महापात्रा सर के मुझे नोट्स काफ़ी हेल्पफुल हुए बिकॉज आई अटेंड एवरी डिस्कशन ऑफ हिज एंड मोस्ट ऑफ द पीपल वर हैड गिवन मी नेगेटिव बिकॉज लाइक सपोज आई कम एंड आई टेल यू महापात्रा करो बट देन यू आर लाइक यू अरे यू डोंट लाइक इट सो डोंट डू इट. ओके आई एवरीबडी डोंट मी नॉट टू डू इट एंड स्टिल आई डिड इट बिकॉज आई वॉज लाइकिंग इट बिकॉज आई थॉट कि इट विल हेल्प मी. तो मैं गई और मैंने जितने सारे सब बोला है मैंने रिकॉर्ड किया और मैंने फिर से उसके नोट्स बनाए. आई वर्क दैट हार्ड लिटिल बिट इन दैट एस्पेक्ट सोशो मैंने किया था. मार्क्स दिख रहे हैं मुझे तो रिकॉर्ड करके मैं फिर से तो सर का भी बहुत ही अप्रोच लिमिटेड रहा है. लाइक बहुत एक फ्रेम ऑफ वर्क में देते हैं सर. सो इफ़ यू गेट दैट अप्रोच एंड इफ यू कुड इम्प्लीमेंट इट समवेयर बिकॉज ही हैज़ डन फॉर लॉट ऑफ टाइम. तो किसी का भी एक्सपीरियंस आई एम जस्ट गिविंग हिज एग्जाम्पल. यू कुड गो टू अदर ऑप्शनल क्लासेस ऑल्सो दे विल ऑल्सो डू. सो आई थिंक इट विल हेल्प यू बिकॉज ये बहुत स्पेसिफिक स्ट्रैटेजी दे देते हैं एंड बहुत सारे चीज़ें उसमें डाल देते हैं वो फ्रेमवर्क में एंड इफ यू कैन अप्लाई विथ योर ओन इनोवेशन जैसे मेरी यहाँ पर राइटिंग स्किल थोड़ी काम आ गई तो यू कैन फेच मार्क्स एंड नॉट नेसेसरीली योर राइटिंग नेम्स ऑफ द थिंकर्स हियर. GS2 में हार्डली एनी थिंकर्स ओनली इन सर्टन कास्ट बेस्ड क्वेश्चन श्रीनिवासन डाल दिया या हवा थोड़ा बहुत घुरिया डाल दिया बट वो भी थोड़ा आउट ऑफ द बॉक्स हो जाता है. कैसे कि सब एक चीज़ लिखते हैं श्रीनिवास की सस्ट्राइजेशन या फिर ये थोड़ा हम थोड़ा अलग तरीके से भी लिख सकते हैं उसको. नो योर ओन वैन यू आर स्टडिंग यू एक्चुअली वैन यू मेक नोट्स यू कम टू नो कि अरे हाँ मैंने ये पॉइंट वहाँ पर उसका ऐसे लिखा था तो मे बी दैट पॉइंट आई कैन यूज़ इन दिस आंसर. ऐसा होता है दिमाग चलता है. इफ यू आर कॉन्स्टेंटली थिंकिंग यू आर इवॉल्विंग ऑल्सो यू आर कमिंग अप विद न्यू आइडियाज. तो ये हो सकता है ये हमेशा होता है हो सकता नहीं होता ही है. तो कीप डूइंग दैट स्पून फीड नहीं करना है ठीक है. कांग्रेचुलेशन मैम. फर्स्ट मैं पूछना चाहता हूँ बिगनर के लिए क्या एडवाइस है जो अभी आकर स्टार्ट कर रहा हूँ तो एक मंथ हुआ है रजिस्टर. मैंने बताया ना कि सिलेबस करो मतलब एनसीईआरटी से पढ़ूँ या कैसे मतलब नहीं एनसीईआरटी से पढ़ो. एनसीईआरटी में तुम सिलेक्टिव एनसीईआरटी लो 6 to 12 बोलते हैं नॉट नेसेसरी 6 to 12. हाँ तो नॉट नेसेसरी 6 ऐसा कुछ नहीं है. स्कैन करो एज सिट डाउन फॉर समथिंग स्कैन करो मे बी लाइक हिस्ट्री में तुम करते हो जैसे मे बी यू रीड इट वंस एंड यू नीड नॉट डू द सेकेंड रीडिंग बिकॉज यू हैव स्पेक्ट्रम विच इज कवरिंग सिमिलर थिंग्स एंड इन अ लॉट बेटर सेंस बिकॉज क्वेश्चन उसी में से आ रहे हैं ना. सोशोलॉजिकल एनालिसिस सोशोलॉजी वाले जो एनसीईआरटी है इकोनॉमिक्स वाला जो एनसीईआरटी है ब्रिलियंट एनसीईआरटी यार डोंट स्किप दैट एनसीईआरटी बिकॉज आई रिमेंबर राइटिंग एन एसे बेस्ड ऑन वन ऑफ द जो उनका जो लेसन होता है उसके ऊपर राइटिंग स्किल को इम्प्रूव करने के लिए. हाँ वही ना लाइक राइटिंग स्किल के लिए ना क्या होता है यू हैव टू बी लिटिल ऑब्जर्वेंट. जैसे तुम एडिटोरियल कर रहे हो या फिर एनसीईआरटी पढ़ रहे हो पिकअप की वो कैसे इंट्रोड्यूस कर रहे हैं. सपोज दे हैव बॉक्सेस दे हैव इंट्रोडक्शंस पिकअप के उन्होंने कैसे किया है. सपोज दे स्टार्ट विद एन एग्जांपल समटाइम्स दे स्टार्ट विद अ डेफिनेशन समटाइम्स दे स्टार्ट विद डेटा यू नो दीस आर द थिंग्स दैट यू आर पिकिंग अप. नथिंग इज ओरिजिन आई टोल्ड यू नथिंग इज माइंड वी आर ऑलवेज पिकिंग अप थिंग्स. सो यू पिक अप एंड देन मे बी यू कैन गिव योर लिटिल इनपुट. जैसे उसने किसी और डेफिनेशन से शुरू किया तुम किसी और डेफिनेशन से कर सकते हो बट यू आर स्टिल स्टार्टिंग विद अ डेफिनेशन. जो इंग्लिश लैंग्वेज कितना मतलब हिंदी माध्यम और इंग्लिश में क्या डिफरेंस है. डिफरेंसेस तो कुछ नहीं है कि तुम इंग्लिश में थोड़ा सा एज हो सकता है बिकॉज अवेलेबिलिटी ऑफ मटेरियल बहुत हो जाती है. अगर तुम हिंदी से कंफर्टेबल है तो नॉट एन इशू तुम कर सकते हो बट इंग्लिश एक ईजी लैंग्वेज है. इट्स नॉट अ डिफिकल्ट लैंग्वेज सीम्स लाइक अ वेरी डिफिकल्ट लैंग्वेज बट अगर तुम एक साल बहुत तरीके से इफ यू आर प्लानिंग और कर रहे हो
तो मुझे लगता है तुम कर पाओगे, बहुत अच्छे से कर पाओगे, क्योंकि 2-3 महीने में ही तुम्हारी लैंग्वेज में वो फ़र्क आना दिख जाएगा. बट वर्क ऑन इट, मतलब बोलना. मे बी यू आर नॉट कॉन्वर्सिंग एवरी डे, यू डोंट हैव पीपल टू कॉन्वर्स विद, बट एट द एंड ऑफ द डे योर राइटिंग विल इम्प्रूव. एंड बाई द टाइम योर राइटिंग इज इम्प्रूविंग इन मेन्स एंड यू आर गेटिंग गुड मार्क्स इन मेन्स, मेन्स इज अ गेम चेंजर इन लॉट ऑफ सेंस. तो मॉक के लिए तो तुम वैसे ही कर सकते हो. मॉक में इतना इशू नहीं आता बोलने का, बिकॉज आई हैव फ्रेंड्स हु आर नॉट वेरी वेल कॉन्वर्सेबल इन इंग्लिश, बट सिंस दे एनालाइज वेल, दे कैन डू वेल. सो 160, 165, 170 तक जा सकते हो तुम, एंड दैट्स अ गुड स्कोर. आई वॉज, यू नो, पीपल कॉल मी गुड इन माई स्पीकिंग स्किल्स, बट आई गॉट 175 इंटरव्यू. इट डजेंट मैटर, लाइक इट डजेंट मैटर, बिकॉज इंटरव्यू इज वेरी सब्जेक्टिव. तो सब्जेक्टिव पे क्यों इतना बैंक ऑन करते हो, वैन यू हैव एवरीथिंग इन योर हैंड, यू हैव ऑप्शनल, यू हैव एसे, यू हैव एथिक्स, एंड जीएस में एवरेज मार्क्स, एवरेज से अबाउ एवरेज मार्क्स ले आओ, यू आर थरो, यू विल बी इन टॉप 300 डेफिनेटली, एंड विद दैट फिगर अ सर्विस गुड. आई मीन इट्स गुड थिंग. मैम, इंटरव्यू में गवर्नमेंट के पॉलिसीज को कितना क्रिटिसाइज करना चाहिए? क्रिटिसाइज करना ही नहीं है यार, तुम यहाँ पे गवर्नमेंट उखाड़ने के लिए नहीं बैठे हो. So basically, be balanced in your answers, okay? Like, okay, I may not like Modi, I may like Modi, I don't care, like, it doesn't matter. Be balanced, like, तुम grey area, मैं बोल रही हूँ ना, grey area को तुम कितना analyze कर पाते हो और किस तरीके से कर पाते हो, वो ज़्यादा matter करता है. तो government policies को हम analyze कर रहे हैं, उसको हम criticize नहीं कर रहे हैं. एक critical view देते हैं at the end कि these are the negatives that might crop up if you, and that was on certain part of the society, because कोई भी policy इतनी गंदी नहीं होती कि सबको harm करें, unless it's a dictatorship government. Hitler होता था तो ऐसी तो नहीं होती हमारी policies. So let's not criticize in that manner कि it shows very biased view. Balanced रहो and that will take you places. I'll just take a 5 minutes break and then I'll come. Yeah, yeah, is that course. Okay? Yeah. The writing skill है या फिर स्पीड? Handwriting speed. तुम ना पहले तो जैसे मैंने बोला था ना, when you're reading you start making notes. Okay. मतलब speed में थोड़ा slow हो रहा है. हाँ, I know that's how it starts. तो इसके लिए ना तुम ना तुम्हें लिखने के अलावा कोई option नहीं है. So second thing is you give more papers. Like first time you'll be able to cover say 15 questions. और मे बी 12 क्वेश्चन, लेट्स स्टार्ट विद 12, वेरी बेसिक 12 तो हो ही पाते हैं राइट ना. फिर 12 में तुम यू रियलाइज कि जब तुम पेपर दे रही हो, 12 क्वेश्चंस कंप्लीट किए, तो 12 क्वेश्चंस क्यों हुए तुम्हारे, बिकॉज यू आर राइटिंग लॉन्ग, मे बी लॉन्ग आंसर्स राइट. सेकेंड थिंग कुड बी यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन, कि तुम इसको पढ़ने में ज़्यादा टाइम लेते हो इसीलिए तुम नहीं लिख पा रहे हो. ये सारी 2-3 चीज़ें हो सकती है. सो देन यू कैन इम्प्रोवाइज. फिर लॉन्ग में तुम शॉर्ट कर सकते हो, एक स्पेसिफिक पार्ट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे सकते हो. एंड सेकेंड थिंग इज तुम उसको पॉइंट फॉर्मेट बना सकते हो कि अगर तुम्हारे पास बिल्कुल टाइम नहीं है. लाइक आई रिमेंबर मेरे पास सब 5-6 मिनट्स ही थे ना, हाव टू कम्प्लीट 2 क्वेश्चंस, 3 मिनट्स में एक लिखना था. सो कैसे करो, फटाफट डेफिनेशन लिख दी, पर डेफिनेशन भी पूरे सेंटेंसेस में नहीं आ रही है, लेकिन पॉवर्टी कवर सपोज दिस 1, 2, 3, 4, दैट्स इट. अदरवाइज आई हैव रिटन इट वेरी लाइक नाइसली, बट नहीं यहाँ पे नहीं हो पा रही है. चाइल्ड सपोज चाइल्ड हेल्थ केयर को जो भी सम स्कीम, तो उसमें उसके उसके क्या थे ऑब्जेक्टिव्स, क्या थे और उसमें क्या क्या मेजर्स लिए गए, एकदम यू नो मे बी ना पाई चार्ट और इन अ चार्ट फॉर्मेट, टेबल फॉर्मेट, यू कैन मेक इट. सो यू हैव टू बी लिटिल इनोवेटिव कि उस टाइम पे उस जगह पे तुम्हें लिखना है तो किस तरह टारगेट होना चाहिए, क्वेश्चन में इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या दी है जिसको फोकस करना है. Like you don't have much time, but you have to cover the question because you can't leave any question blank. You make sure that you are completing all 20 questions in all 22 questions, jitne bhi questions aate hain, in every question, every paper, because every one mark counts. Like suppose even my, suppose I have written average answers in all my GS papers, suppose, but I have covered every question. I get extra 5-7 marks in every paper, just like that. सो 5-7 तुम 4 कर दो 20 मार्क्स, 20 मार्क्स में तुम्हारा 200 रैंक ऊपर चला जाता है. सो ये भी हो सकता है, लिखो तुम, यू हैव टू मेक श्योर दैट यू आर राइटिंग एवरी डे. स्पीड में थोड़ा स्लो
स्पीड जब इंक्रीज होता है तो हैंडराइटिंग इट्स ओके इट्स कूल इनिशियली होगा थोड़ा सा बट विद टाइम माय हैंडराइटिंग हैज गॉन सो बैड नाउ आई यूज्ड टू हैव नाइस हैंडराइटिंग इट इज बिकम रनिंग नाउ माय जी लुक्स लाइक दिस लाइक इट इज पता नहीं ऐसे अब तो मैं जी ऐसे दिख ही नहीं पाती हूं हां इट्स ओके बट इट जस्ट इट शुड लुक नीट मतलब तुम अगर रनिंग हैंड राइटिंग भी निकाल रहे हो बट थोड़ा सा नीट रखो उसको उसमें स्क्रैचिंग वगैरह या फिर एक फॉर्मेट दे सकते हो लाइक यू नो इट शुड लुक प्लेजेंट नॉट लुक एट लाइक अच्छी हैंड राइटिंग इज नॉट नेसेसरी बट प्लेजेंट लुकिंग होना चाहिए कि तुम स्ट्रक्चरली जा रहे हो हेडिंग दे रहे हो अंडरलाइन कर रहे हो थोड़ा लगता है एटलीस्ट स्टार्टिंग में तो लिखो 15 क्वेश्चन तक तो तुम आराम से कर सकते हो एंड में थोड़ा क्वेश्चन इधर उधर हो सकता है बीच में ऐसे UPSC इज अवेयर अबाउट दिस थिंग एंड दैट्स वाई यू विल फेस सर्टन क्वेश्चन जिसमें तुम डेफिनेटली पाई चार्ट्स बना रहे हो या फिर ट्री बना रहे हो और या फिर टेबल बना रहे हो यू विल फाइंड दिस इन एवरी पेपर दैट आई हैव रिटन सो बीच में ऐसे होते हैं जिसमें तुम बस यही कर रहे हो या फिर तुम्हें एक हेडिंग दे देते हो एंड यू पॉइंट्स दे देते हो सो मेक श्योर कि यू अंडरस्टैंड दोज क्वेश्चन एंड यू गिव सच आंसर टू दोज क्वेश्चन बिकॉज यू विल सेव एटलीस्ट 5 minutes ऑफ योर्स If you are saying 5 minutes in end, it will matter. If you have a little time, my paper will be finished 5 minutes before. So, with time, it will come. Another thing is that I have a law background. And I had to write 60 pages. I had to write 60 pages in 3 hours. So, my speed was very high before. Very high. So, that was an edge that I had. But you can work upon it. My speed was not increased. I have written things, that's why बड़ा है ना so you can also everyday write and बढ़ सकते हैं prelims what do you want to know about prelims any specific things other than what I had covered earlier जैसे एक मैंने बचे हाँ तो कैसे हम उसको अच्छा so firstly जैसे मैंने बोला था कि अभी तुम्हारी सारा portion खत्म होना चाहिए था और मतलब सारा portion मैं दो बार कर सकती हूँ जैसे शंकर आयस मैंने एक बार पढ़ा है और मैंने दूसरी बार भी पढ़ा है अब तक मेरे पास एक ही महीना है क्योंकि अब मेरे जो नोट्स होते हैं जैसे एक पेज पे एक नोट है दूसरे पेज पे ऐसे कुछ तो है पीटी 365 में ऐसे साइड में कुछ लिखा है ये सारे पोर्शन इम्पोर्टेंट होते हैं इसको कवर करना बहुत ज़रूरी है देन सिंस आई एम सॉल्विंग पेपर्स जैसे 15 दिन में सॉल्व कर रही हूँ पेपर्स लास्ट 15 डेज तो अगेन आई एम रिवाइजिंग ओनली तो उस दिनों में मुझे रियलाइज होता है दैट सर्टन पोर्शन ऑफ माई मेडिकल हिस्ट्री इज नॉट कवर्ड और आई एम नॉट डूइंग वेल इन दैट एरिया तो आई एम री लुकिंग एट थिंग्स स्पेक्ट्रम में बहुत सारी चीज़ें होती है मेक श्योर यू आर डूइंग स्मार्ट वर्क गाइज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट थोड़े से थॉटफुल हो जाओ थोड़े से ज़्यादा सोचो क्योंकि ये सोचने पे ही एग्ज़ाम डिफर करती है सो अगर मैं तुम्हें कुछ बता रही हूँ जैसे मैं बोल रही हूँ कि अभी की पहले पंद्रह दिन में पेपर करते थे तुम करो यार तुम आगे भी करो इट्स ऑन यू एट द एंड तुम्हारा रिजल्ट मैटर करता है इट डजेंट मैटर व्हाट स्ट्रैटेजी यू फॉलो बट योर आउटपुट शुड कम सो दैट विल हेल्प यू अ लॉट दैट विल मेक श्योर कि तुम ही इज़ माई फ्रेंड ही इज़ एन फॉरेस्ट ऑफिसर सिटिंग हियर ही हैड गिवन इंटरव्यू बट ही कुडंट क्लियर He's also brilliant, by the way. You can take his number and do whatever. So yeah, so prelims, I would say कि तुम अपनी strategy बनाओ क्योंकि तुम्हारी strengths matter करेगी rather than what I ask you to do. I'll tell you कि लक्ष्मीकांत 3-4 बार पढ़ो, environment इतनी बार पढ़ो, 40 question paper solve करो, 16 घंटे बैठो. But कुछ हो ही नहीं हो पा रहा है तो फिर तुमको tension आ जाएगा, pressure आ जाएगा. You'll not perform well in the exam. Don't do that. Make sure you are covering your weak areas. And you are enhancing your strong areas. This is the mantra that I would give because this is what I've realized. Marathi mein puchu. Haan, puchu. Ma'am, pre-madhe tumhi attempt kiti kartu? Attempt 85 to 90 ka madhe thevayacha. Currently, they solve the test paper madhe na, to thoda result samay itna hai. Thoda attempt kiya kartu. Okay. So I had a friend who'd solve 60 and get 120 marks. Kid could do that, right? Perfection. But do you have that perfection? Because I didn't have that perfection. I'm handwriting moti kare chhi ka choti. Majhe sab moti kare to jaasta page lokar bharela.
No, no, don't do that. What you write, how much you write doesn't matter. What you write matters. So if I'm writing big handwriting, small handwriting doesn't matter. If I'm able to cover in my small handwriting, its portion, it will be fine. Moti handwriting will take me to the other page. But the reading person will know what I've written, na? No, I am saying this because in my first, I had given one question paper, I remember when I was preparing for first year. In that, because I come from law background, the politics of paper I had written. And when I started writing, I wrote so much because I knew so much. So, we long zhalate. So, the answer became so long and I could write only 12 questions. So, this is what I meant when I'm writing long answers. I'm not writing. My handwriting is still fine. Like, it's moderate thing. It's not huge or small or so tiny. But because I have so much, like, I was like, hey, cover, you know, I should cover this also, I should cover this, that also, this also matters. Instead of focusing on what the question demands, I was doing everything. And then I could cover only 12 questions. And then the paper actually came to me. And then that's when I wrote and I showed it to one of my seniors also then. And he said, this is unnecessary, this is not needed and all. And that's when I realized, yes, this is actually unnecessary. You don't have to showcase your writing. Just because I have writing skill does not mean I write everything. Aisa nahi hai. See, now this is something very subjective, I would say. But I understand what you are trying to say, ki mothi zhali hai, but how mothi, you will even write your answer, aisa nahi zhala pahe, na? It shouldn't be like your handwriting is very big and that's why you write to the one end to the other, but the content is very less. Don't do that. Your presentation also matters. I'm saying ki, see, your handwriting need not be like A plus, like, you know, A size, A class handwriting. But it should be pleasant, na? It should cover the content also. It shouldn't be just because you're trying to cover pages, isliye tum likh rahe ho, so you're repeating the points, nothing like that. Ma'am, put your prose over your vichar. Sorry? Flowchart kaadla samjha. Ha, ha. Tar te explain karachi garaj nasthe. No, it's okay. It depends on the question. Like, it's okay. Like, but flowchart in the sense what? You're at least you're beginning to introduction, two lines you're writing and concluding with the two lines and then whatever the content you have you're writing, so it's good enough. No, I have never left a question. Everything I've attempted, every time. Even in last mains also, this mains also, not a single question. So make sure that you're writing every question, even if it's this much. I had written only this much one. I remember 2016. Nobody knew. Everybody had time. But nobody could write some UN commission something. But I still wrote something. I wrote UN ki definition, some other child care definition, something. I just picked up some word and I wrote something. You'll get half mark at least. That's good enough. Mains for this, pratik GSRD, it's a 20-20 pages in the notes ke liye. Shorty ka rasha rakhte hain. But don't make just notes just for the sake of making notes. For writing answers. Yeah, it helps. Only 20 pages. No, not see. Don't bracket it. 20 pages, 30 pages, 5 pages. It's okay. You make notes in whatever manner you want it to. If you don't go back to notes, it's fine. But go back to notes. Like, it's fine because it will stay a little bit. But if you revise it, it will stay in a much better sense. It can be like suppose you're preparing a topic. From us, like say, pick up what quality supposed to be. And you are reading Lakshmikant, you are reading vision material or something like that. And you take one page for one thing, like one lesson or one chapter. And that will be enough. And then you have certain 15 chapters and for one other chapter you make 3 pages notes. That can also happen, na? Or you pick up economy, NCRT, 11th standard and you made nice notes for it. That could go in, let's say, 20 pages. Right? No. But then it will be like fast looking at things because it's not very difficult work to revise those kind of notes. So I wouldn't tell you ki 20 pages banao because economy is a very small portion of GS3. And then you have joy, agriculture, this, that. So a lot of things. But at least go through the portion, like whatever you study, at least go through it once. So when you are actually want to recollect things, so you can do it. Just say, so many revolutions in India, this, that. So dates you can remember, names you can remember.
that you can add later, certain analysis, analytical points. So what happens is maybe the question is not asked directly, but indirectly you can put those that answer in somewhere else. Maybe say in your essay paper or in your optional paper also some at times, or in your analysis in paper 2, paper 1, anywhere, it can help you anywhere. So make sure that whatever you studied, you're revising also. I have said, when I said April, May, you are reading your entire portion, that means I'm giving you two revisions, I told you. That means I've covered Shankara's once and I've covered it twice. And my handwritten notes are either on the margin or on a single paper or here and there scattered. That doesn't matter where. But it's there. And that is the kind of hard work you would want to put, because you're appearing for an exam which demands you a lot of patience. And of course, hard work. Sincerity utni chahiye. To nahi to fir aati kyun itna spoon feeding chahiye to. You'll have to work hard. Ma'am, one question. Structuring, way of writing, your strengths, your weaknesses. In your weaknesses, it might be that you write long answers, then you make it short. Sometimes you write short answer, then how do you do that? But they see, even when the invigilators are checking papers, I have checked papers, and when I actually check papers, I don't see your kitne words hai. The space is provided to you. Content. The content matters. But don't give, like, just because you know everything, just don't give everything also. That also should be, like, you have three parts for the answers. Sorry, the question, like, what is the definition? What are the problems involved? Suppose, say, loan waiver hai. Loan waiver, tum bolte ho ki lo, is loan waiver good for critically valued? Aise kuch bolte ho tum. Then you say, ki recently, this states have created, this is how you introduce, ki loan waiver aisa hua hai. But the following are the, you know, positives of the loan waiver, negatives of the loan waiver, and then you end with recommendation, like say Swaminathan community. Okay, answer. Ab isme tum bahut sari, you know, ye bhi karoge, wo bhi karoge, the answer will elaborate ho jayega and it won't even fetch you marks. Because whatever you had to cover, you would cover in that line, na 150 words mein ho hi jata hai utna. Wo, I mean, keep your handwriting moderate, badi choti mat karo, it doesn't matter. Choti hai to theek hai. Your body is okay, but it should cover things. Ma'am, one question. Just ma'am, you have told before that your option was low, and after that you have thought about it. So ma'am, like in the interview, we ask you a question: why did you leave it? Because life, nobody knows. UPSC doesn't know that you had taken, and nobody knew that I had taken law option, or I passed with law option. They just knew that I had a law background. They would ask me, why didn't you take law option? And if they ask you such question, then you can answer, ki, sir, I had studied law for 5 years. And because of my liking towards sociology, I wanted to study an extra subject and it gave me an edge even in my preparation. So I took this subject. That's all. Keep it short and keep it simple, whatever you are just doing. बहुत करंट ओरिएंटेड क्वेश्चंस पूछे उन्होंने एंड बाय द टाइम यू रीच इंटरव्यू स्टेज ना वो तुम्हें आंसर्स मिल जाएंगे ऐसा है ऐसा भी होता है ना मैंने ऑप्शनल अपना चेंज किया है जैसे मैंने पीजी करी मैंने अवेयर में करी थी अभी मैंने सोच ही लिया है हां ठीक है आई थिंक पबैड में तुमने अटेम्प्ट दिया था मैम नो मैंने टेस्ट ज्वाइन करी थी नोबडी इवन इफ दे क्वेश्चन यू यू कैन गिव अ जस्टिफिकेशन देन तुम्हें लगता है ना सोशियोलॉजी है हो सकता है अच्छे से हाँ तो अभी कर लो मेंस अच्छे से दे दो व्हेन द टाइम कम्स इंटरव्यू का यू कैन कम अप विद अ लॉजिकल आंसर देन एंड देन गिव कि हाँ सर बिकॉज मे बी यू नो यू कैन गिव अ स्ट्रेट अवे आंसर ऑल्सो कि यू नो आई थॉट मे बी दिस वॉज अ समवेयर दिस वॉज माई स्ट्रेंथ सोशियोलॉजी वॉज माई स्ट्रेंथ आई कुड हैव स्कोर्ड वेल इन दिस सो आई टुक दिस एज अ मैटर ऑफ चांस कि लाइकिंग भी है और यू नो प्रैक्टिकल भी है ऐसा नहीं बोल सकते बिकॉज दे ऑल्सो नो यू आर सिटिंग देयर टू फेच मार्क्स राइट तो उतना तो उनको बनता है ठीक है मैंने मेंस में नेगेटिव मार्क्स एक कांसेप्ट
हाँ दैट दे हैव इंट्रोड्यूस्ड दैट्स बिकॉज यू आर राइटिंग समथिंग लाइक ओम सम नंबर्स सम गिविंग नो देन यू आर एक्सीडिंग योर लिमिट वर्ड लिमिट लाइक सी लिटिल बिट यूपीएससी अलाउज आई हैव आल्सो डन इट बट यू आर राइटिंग इन मार्जिन ऐसे मार्जिन एवढी मार्जिन इथे पूर्ण लिहिता है यू आर राइटिंग हियर और यू आर स्क्रैचिंग समथिंग इज शैबी थिंग्स दे आर ऑल्सो ह्यूमन्स डील विद दैम प्रॉपरली गो थ्रू द इंस्ट्रक्शंस प्रॉपरली आई डोंट नो दिस इज वॉट आई हैव रेड फॉर नाउ कि दिस इज वॉट द मार्क्स आर कट फॉर इवन वी डोंट नो एग्जैक्टली वॉट द मार्क्स आर कट फॉर सो बट फॉलो द इंस्ट्रक्शंस एंड ट्राई टू बी इन योर लिमिट एंड ट्राई टू बी अ लिटिल प्लेजेंट इन योर प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन मैटर्स बिकॉज द पीपल हु आर चेकिंग योर पेपर्स at the end of the day might not even read your answers and just read your headings and just give you good marks so that matters I'm not saying that actually happens but let's say one person also there is a probability keep it neat nice anything else you can have my number if you want you can do one thing just mail me I will reply don't spam me please Okay, I will try to guide you as much as possible, but at the end, it's your responsibility to do the hard work and work upon it. Be confident because it's doable and it's quite manageable. It's just that you just have to work a little extra. That's all. You're smart enough to do it. Anybody, everybody's smart enough to do it. 16. Yes, 16. Avalya.Manisha, AWHALEMANISHA, 16@gmail.com. Okay, guys. So, I really thank Manisha ji for her guidance today. And it is, I feel it will be very valuable for you for this 2019 prelim as well as mains. And she has taken all of your doubts. So many things are clear in your mind. So to just sum up what she has says this, I will say that once you give the prelim, don't just rely much on the outcome. Like whatever is the outcome, you start studying for the mains. Also prepare thorough and structured notes. Okay. Then the important thing is do your SWOT analysis. So when you do your SWOT analysis, give more importance to your weaknesses. Okay, strengths also you see and weaknesses also you see. So these are some important things that she has said and you should focus on these things. And she has also given her email ID so you can send her your queries. Okay. So once again, I thank Manisha ji for your guidance. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update from the Unique Academy. Don't forget to like, comment and subscribe to our channel. Stay tuned.